अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। फ्रेंड्स, मैं हूं अصغرناز और आप देख रहे हैं अصغرناز यूट्यूब चैनल। फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे कि मोटरसाइकिल हमारे पास आया है। एक्सीडेंट शुदा मोटरसाइकिल है। तो ये जो मोटरसाइकिल है इसका एक्सीडेंट हुआ था, ये इसकी ऐनक टेढ़ी हो चुकी है। ये आपके सामने मोटरसाइकिल आपको नज़र आ रहा है। इसकी जो ऐनक टेढ़ी हो चुकी है, तो इसकी ऐनक जो हम सीधा करना है और बगैर खोले इसे हम सीधा करेंगे। नई गाड़ी है, क्या ज़रूरत है इसे खोलने की। तो हम आपको बगैर खोले ऐनक को 5 मिनट में सीधा करने का तरीका बताएंगे। बहुत ही आसान तरीका है। तो आपने फ्रेंड्स वीडियो शुरू करने से पहले वीडियो पूरी देखनी है, और वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें ज़रूर। वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। साथ में लगी बेल आइकन घंटी को प्रेस करें ताकि हमारी हर नई आने वाली इन्फॉर्मेटिव वीडियो को नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। फ्रेंड्स, काम शुरू करते हैं। ये ऐनक यहाँ पे स्टीयरिंग सीधा रहता है और व्हील टेढ़ा है, इसका मडगार्ड भी टेढ़ा है। तो अब हम इसको सीधा करेंगे। सबसे पहले हमने क्या करना है, सबसे पहले हम ये जो बोल्ट हैं चाक वाले उसको लूज करेंगे। अब इस साइड का जो बोल्ट है 14 नंबर, इसे लूज करेंगे हम। लूज हो चुका है। अब यहाँ पे जो है 12 नंबर ये बोल्ट है, इनको लूज करेंगे हम। दोनों को लूज कर लिया है हमने। अब हम इसे देखेंगे कहाँ से, कौन सी साइड पे ये टेढ़ा है। ये लाइट भी टेढ़ी है, मडगार्ड भी, और ये व्हील भी। अब हम इसे यहाँ पे करेंगे तरीके से सीधा। ये 12 नंबर चाबी दी, कहाँ से चाबी दी। फ्रंट अलाइनमेंट इसकी सीधी हो चुकी है। मोनोग्राम इसका टेढ़ा, ये टूटा हुआ है, तो इसे हम सीधा करेंगे खोलने के बाद। फ्रेंड्स, ये मोनोग्राम जो है इसका टूटा हुआ है, इसे हम एल्फी से जोड़ेंगे। और इसकी जो फिटिंग है पतरी वाली, पतरी इसकी टूटी हुई है, टेढ़ी हुई है। ये प्लास्टिक है। का ओरिजिनल ये मोनोग्राम है, इसे हम एल्फी से जोड़ेंगे।
सेल्फी। इसे मजबूत करने के लिए ऊपर वाली साइड पे हम थोड़ा सीमेंट लगाएंगे। सीमेंट से ये मजबूत हो जाएगा। लोकल तार मोनोग्राम जुड़ गया है। अब हम इसे फिटिंग करेंगे। ये दोनों बोल्ट है इसके 10 नंबर बोल्ट है मोनोग्राम के। ये स्टीयरिंग बिल्कुल सीधा हो चुका है, मडगार्ड भी सीधा हो गया है। ऐनक जो है इसकी बिल्कुल सीधी हो चुकी है। ये हमने बिना खोले ऐनक को सीधा किया है। तो ये बहुत ही आसान तरीका है ऐनक सीधी करने का। तो फ्रेंड्स, वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, और चैनल को सब्सक्राइब करें। साथ में लगी बेल आइकन की घंटी को प्रेस करें ताकि हमारी हर नई आने वाली इन्फॉर्मेटिव वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। तो इजाज़त चाहता हूँ। अल्लाह हाफ़िज़।